तो दोस्तों वेलकम है आपका हमारे चैनल में। और दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं ट्रेन बहुत ही सुंदर दिखती हुई। और दोस्तों ट्रेन का गेम पूरा देखिएगा, वीडियो को मत हटाइएगा दोस्तों। फ्रेंड वीडियो को मत हटाइएगा, पूरा वीडियो देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है आप लोग को। तो मैं फिर से बता दे रहा हूँ दोस्तों, वीडियो को मत स्लाइड करिए दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है फ्रेंड। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं दोस्तों। यहाँ पे हमारे पैसेंजर लोग यहाँ पे स्टेशन में जा रहे हैं और दोस्तों यहाँ ट्रेन में चढ़ने के लिए तैयार। तो दोस्तों यहाँ पे ट्रेन में चढ़ने के लिए तैयार, आप लोग देख सकते हैं कितनी ज़्यादा सीट्स हैं। तो दोस्तों हमारे पैसेंजर यहाँ पे चढ़ चुके हैं और मैं आपको ट्रेन दिखा दे रहा हूँ अपनी। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं फ्रेंड, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है आप लोग को दोस्तों। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते हैं फ्रेंड, और वीडियो को मत हटाइएगा दोस्तों। तो दोस्तों आप लोग को ट्रेन से जुड़े वीडियो इस चैनल पे मिलते रहते हैं, तो दोस्तों प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। और यहाँ पे डीजे भी बज रहा है हमारी ट्रेन में दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है फ्रेंड। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते रहेंगे और दोस्तों वीडियो को मत हटाइएगा, वीडियो देखते रहिएगा फ्रेंड, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते फ्रेंड। यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख पा रहे हैं हमें सीधा ही जाना है, हमें किधर भी नहीं मुड़ना। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे आगे एक्सीडेंट हुआ है। तो चलिए हम अपनी ट्रेन रोक करके सबसे पहले इसको ये सब। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पे एक क्रेन लगी हुई है कारों को हटाने में। तो दोस्तों बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला, वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों। हम इतनी ज़्यादा मेहनत करते हैं लेकिन हमें कोई थोड़ा सा भी सपोर्ट नहीं करता है, तो दोस्तों प्लीज़ कर दीजिए ताकि हम भी वीडियो बना सकें। तो दोस्तों प्लीज़ कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए दोस्तों, प्लीज़ कर देना। तो चलिए आगे की ओर बढ़ते दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला फ्रेंड। तो चलिए हमें जाना है दोस्तों, हमें जाना है किधर, राइट, हमें जाना है राइट फ्रेंड, लेकिन हमने मोड़ लिया है राइट। और यहाँ पे दोस्तों ब्रिज पड़ रहा है दोस्तों, आप लोग देख पा रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला फ्रेंड। तो वीडियो देखते रहिएगा। तो दोस्तों आप लोग कैसे हो ज़रूर बताना, और दोस्तों हमारा वीडियो आपको कैसा लगता है प्लीज़ एक बार कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों। और वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और दोस्तों यहाँ पे हमारी ट्रेन बहुत ही ज़्यादा स्पीड में जा रही है, आप लोग देख पा रहे हैं दोस्तों। हमने ब्रिज तो क्रॉस कर लिया है, अब आगे की ओर बढ़ते हैं। तो चलिए फ्रेंड यहाँ पे हमें मोड़ना पड़ेगा ट्रेन को। तो चलिए यहाँ पे हमने ट्रेन को भी मोड़ दिया है और दोस्तों हमारा यहाँ पे स्टेशन आता हुआ फ्रेंड। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा दोस्तों प्लीज़। और मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।